बिल्ली रानी अल्ट्रासाउंड कराने पहुंची। चेहरे पर उत्सुकता थी। डॉक्टर ने स्क्रीन पर देखा और मुस्कुराकर बोले, बधाई हो, आपके पेट में 4 म्याऊ है। बिल्ली ने चिंतित होकर पूछा, डॉक्टर साहब, लड़का होगा या चूहा? डॉक्टर हंसते हुए बोले, मैडम, बिल्ली के घर म्याऊ ही आएंगे, चूहे नहीं। तभी स्क्रीन पर एक नन्ही म्याऊ ने पंजा हिलाया और बिल्ली ने राहत की सांस लेते हुए कहा, चलो, अब घर में चैन रहेगा।